कंचन जी आपसे बहुत अर्जेंट बात करना है। कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। हेलो मिस कंचन, प्लीज पिकअप द कॉल। प्लीज कंचन जी, आपसे बहुत ही जरूरी बात करना है। कृपया करके आप जो भी काम कर रहे हैं उसे छोड़कर सबसे पहले आप अपना फोन उठा लीजिए। प्लीज मिस कंचन, फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। बहुत ही जरूरी बात करना है किसी को कंचन जी आपसे। कृपया करके फोन उठा लीजिए आप।